छोटी सी बुल्लू रानी, साफ सफाई उसकी कहानी। छप छप पानी में वो नहाती, पंखों को चमकदार बनाती। जोत से अपने पंख सवारे, धूल मिट्टी सब दूर उतारे। धूप में फिर पंख सुखाए, फुदुक फुदुक खुश हो जाए। साफ सुथरी प्यारी बुल्लू सबको देती सीख ये प्यारी। रोज करो तुम साफ सफाई, तभी मिलेगी सेहत।